ठंड के मौसम में होने वाली बीमारियां जैसे सर्दी, खांसी और जुकाम की शिकायत रहती है, चाहे वह आपके प्रॉब्लम्स कुछ दिनों से हो या बहुत ही पुराने से हो। तो आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे बढ़िया रेमेडीज बताने वाली हूँ जिसको अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही आसानी से ठीक होंगे। सर्दी, खांसी, जुकाम में बहुत ही इफेक्टिव है और आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देने वाले हैं। अगर आप तरह तरह की दवाइयाँ को इस्तेमाल करते करते थक गए हैं या आप सिरप पीते पीते आप थक चुके हैं तो एक बार इस रेमेडीज को ज़रूर ट्राई करना और मैं श्योर हूँ कि आप कभी भी डिसअपॉइंट नहीं होंगे और आपको रिजल्ट बहुत ही बढ़िया मिलेंगे। चलिए शुरू करते हैं। वेलकम टू माय चैनल हेल्दी लिविंग मोमेंट। फ्रेंड्स, जो आज रेमेडीज हम देखने वाले हैं ये आप बड़ों को भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बच्चों को भी दे सकते हैं। रेमेडीज बनाने के लिए बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, लेकिन हम बात करने वाले हैं टॉप 5 इंग्रेडिएंट के बारे में और ये 5 इंग्रेडिएंट आपको आराम से अपने किचन में मिल जाएंगे। ये है हमारे 5 मेन इंग्रेडिएंट्स जैसे अदरक, हल्दी, पान के पत्ते, काली मिर्च, गुड़ या शहद। ये 5 इंग्रेडिएंट के अंदर इतना मेडिसिनल प्रॉपर्टीज यानी औषधीय गुण भरपूर भरा हुआ है। इसके इस्तेमाल से आपको जो सर्दियां है और सर्दी की वजह से कफ है यानी खांसी है और सूखी खांसी है और थोड़ा सा हल्का सा फीवर रहता है उसको भी कम करने में बहुत मदद करता है। चलिए हम शुरू करते हैं एक एक रेमेडी के तरफ। पहले हम देखेंगे कि अदरक का इस्तेमाल करके कैसे हम रेमेडीज को बना सकते हैं। रेमेडी नंबर 1 इज आपको लेनी है 1 चम्मच अदरक का जूस। उसको क्या करना है, गैस के ऊपर हल्का गुनगुना गर्म करना है। उसमें डालना है 1 चम्मच हनी। अगर आपके पास अवेलेबल है तो वो डाल दीजिए, अगर नहीं है तो आप 1 चम्मच गुड़ डाल दीजिए। उसे अच्छे से मिक्स करें और उसे चाटना है, आपको डायरेक्टली पीना नहीं है। इससे क्या होता है कि गले की जो भी प्रॉब्लम्स है या थ्रोट की इन्फेक्शन है वो बहुत ही जल्दी से जल्दी आपको आराम मिल जाएगा। सर्दी, खांसी ये तो बाय डिफॉल्ट कम हो जाएंगे। सेकेंड तरीका है कि आपको लेनी है आधा से 1 इंच अदरक का टुकड़ा। फिर उसको क्या करना है, गैस के ऊपर ना 1 से 2 मिनट तक भूनना है। भूनने के बाद एक प्लेट के अंदर निकाल लीजिए। उसके ऊपर डाली है 1/4 चम्मच टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी का पाउडर डालना है। जो हल्का गुनगुना रहता है ना उस टाइम अदरक का टुकड़ा ले लो और मुंह के अंदर रख दो। आधा मिनट में आपका खांसी रुक जाएगा और गले की जो भी प्रॉब्लम्स है वो भी कम हो जाएगा। थर्ड रेमेडी ऐसा है कि आपको कोल्ड और कफ होता है ना, उस टाइम आपको लगता है कि हल्का फीवर है, उस टाइम आप इस रेमेडी को यूज कर सकते हैं। आपको लेनी है 1 चम्मच अदरक का जूस, 1 चम्मच तुलसी के पत्ते के जूस। दोनों को मिक्स करना है और हल्का गरम करना है। गरम होने के बाद उसमें डालना है 1 चम्मच हनी। अवेलेबल है तो डालिए, नहीं तो आप इस जगह 1 चम्मच गुड़ डालिए। तीनों को मिक्स करना है और इन तीनों का रेशियो एक चम्मच हमने डाला है, टोटल हो गया 3 चम्मच। लेकिन हमें लेना है 1 चम्मच ही लेना है। 1 चम्मच साइड में ले लो, फिर उसे अच्छे से चाट लो। ये 3 रेमेडीज मैंने जिससे बताई हूँ उसके बाद आपको तुरंत पानी पीना नहीं है। कम से कम 45 मिनट यानी 45 मिनट आपको रुकना है। मिनिमम आप उतना रुक सकते हैं, नहीं तो मैक्सिमम आप 1 घंटे के बाद ही आप पानी पी सकते हैं या कुछ खा सकते हैं। सेकेंड इंग्रेडिएंट था वो है हल्दी। विंटर के सीजन में आपको कच्चा हल्दी बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप उस कच्चा हल्दी को इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आपको जो अवेलेबल है और जो हर्बल का जो पाउडर मिलता है ना हल्दी का, उसे आप यूज कर सकते हैं। रेमेडी नंबर 1 है उसमें हल्दी के दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ दूध लेते हैं तो कफ बढ़ेगा, इसलिए दूध में हल्दी डालकर खूब बॉईल करें और चाय की तरह गरम गरम पिए। इसको सोने से पहले पीते हैं तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिल जाएगा। सेकेंड तरीका है कि किसी कारण के वजह से आप दूध नहीं ले सकते हैं तो गर्म पानी के साथ बॉईल करके आप चाय की तरह पिए। और थर्ड ऐसी रेसिपी है कि खांसी इतना रहता है कि खांसते खांसते चेहरा पूरा लाल हो जाती है, तो आप इस तरह इसे यूज करना है। आपको पिंच ऑफ हल्दी लेना है, यानी आपके 2 बोट में जितना आता है ना हल्दी उतना ही लीजिए और मुंह के अंदर जितना अंदर जाएगा उतना आप डाल के छोड़ दीजिए। 15 सेकेंड में ही आपके खांसी रुक जाएगा, इतना इफेक्टिव है। हल्दी के भी जो भी मैंने बताई हूँ 3 रेमेडीज, उसके बाद भी आपको पानी पीना नहीं है, कम से कम 45 मिनट्स। थर्ड इंग्रेडिएंट है पान के पत्ते। पान के पत्तों में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो बलगम को निकालने में बहुत मदद करता है। इसे इस तरह आप यूज कर सकते हैं। उसके लिए आपको चाहिए 1 चम्मच पान के रस,
उसमें डालना है 1 चम्मच अदरक के रस, उसको हल्का सा गर्म कर दो। उसके अंदर और ऐड करना है आपको 1 चम्मच हनी, अच्छे से मिक्स करिए। टोटल कितना चम्मच होगा इधर 3 चम्मच, लेकिन आपको लेनी है 1 चम्मच। 1 चम्मच लीजिए, सुबह खाली पेट में ले और रात को सोने से पहले आप ले सकते हैं। मैं आपको फिर से रिपीट करती हूँ, जब भी आप लेते हैं तो कम से कम 45 मिनट तक आपको कुछ खाना या पीना नहीं है। बड़ों के लिए मैंने बताई हूँ 1-1 चम्मच, लेकिन आपको बच्चों के हिसाब से आपको देखना है तो जो आप लेना है उससे आधा क्वांटिटी यानी टोटल मिलाकर आपको आधा चम्मच बच्चों को देना है। 4th इंग्रेडिएंट है काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर। इसके लिए क्या करना है, आपको 3 से 4 काली मिर्च ले, इसे दरदरा पीस लीजिए। और तीखा होते हैं तो हम पसंद नहीं करते, इसलिए इसके साथ हनी या गुड़ मिलाकर खाइए। इसके सेवन से सर्दी और खांसी के कारण से होने वाली जो बलगम है ना, उससे भी कम होने में बहुत मदद करेगा। सेकेंड रेमेडी ऐसा है कि अगर आप हनी या गुड़ नहीं ले सकते हैं तो आप मुंह में 2 से 3 काली मिर्च लिए और उसे चबा लीजिए और पीछे से गर्म पानी पीजिए। आपको डायरेक्टली ठंडा पानी पीना नहीं है, गरम गरम पानी लीजिए, ये भी बहुत असर पड़ेगा। आप मुझे भी पूछ सकते हैं कि काली मिर्ची बच्चों को कैसे दें। हाँ, आप दे सकते हैं। जब भी बच्चा खाना खाता है तो लास्ट में आपने जो राइस खिलाते हो उसके अंदर आपको डालना है 2 काली मिर्च कूट के डालिए और उसको राइस खिला लीजिए। उसको तीखा लगा तो आप गुनगुनाइए या बच्चों के हिसाब से आप गर्म पानी दे सकते हैं। लास्ट बट नॉट द लिस्ट वो है गुड़ या जागरी। जितना भी मैंने रेमेडीज बताई हूँ उसमें हमने यूज किया है या तो हनी यूज किया है, नहीं तो गुड़ यूज किया है। अगर आपको खांसी और सर्दी कुछ भी नहीं है, फिर भी आप विंटर में थ्रू आउट द विंटर आपको हेल्दी रखना है यानी कफ को संतुलित रखना है, तो आप गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप सुबह का नाश्ता या जो भोजन लेते हैं उसे ले, उसके बाद आपको लेना है आधा से 1 इंच गुड़ का टुकड़ा और उसको मुंह के अंदर रख दो। जो खांसी जुकाम है तो उसमें तो मदद करेगा ही करेगा, नहीं तो आप विंटर में ना कफ दोष से भी आप दूर रहेंगे। अगर आप गुड़ ले सकते हैं तो ले लीजिए, नहीं तो आप हनी पसंद है तो 1 चम्मच हनी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको याद रखने वाले पॉइंट्स बताने वाली हूँ। जो आप रेसिपी बनाते हो, अडल्ट के लिए 1 चम्मच लेना है और बच्चों के लिए आधा चम्मच देनी है। सेकेंड पॉइंट इज, जो भी आप रेसिपीज पीते हैं या लेते हैं तो उसके बाद आपको 45 to 1 आवर कुछ खाना नहीं है और पीना भी नहीं। थर्ड पॉइंट इज, आपको सुबह खाली पेट में 1 बार लेना है और रात को सोने से पहले 1 बार आपको लेना है। फोर्थ इज, 3 दिन के बाद आपको इसे ड्रॉप कर लेना है। उम्मीद है कि आपको ये रेमेडीज अच्छे लगे होंगे। अच्छे लगे तो लाइक करें एंड अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. Stay healthy.